यहाँ से जाने का दिल नहीं कर रहा यार। हेलो, गुड मॉर्निंग गाइस। आई एम सो सैड गाइस। हमने जो डॉग को पाला था वो सडनली पता नहीं चला है मुझे कुछ, अभी कैसे मर गया यार, अब समझ में नहीं आ रहा। अब हम लोग जा रहे हैं। अब उसको ऐसे तो भीग नहीं सकते हैं गाइस, उसको जा करके खंद कर आराम से रख देंगे अंदर। उसके बाद देखते हैं। मैं सुबह उठा और देखा कि मैंने बोला उठ जा चार्ली उठ जा, तो देख रहा हूँ कि ओह आई एम सो सैड गाइस। बाकी देखते हैं क्या कर सकते हैं। को भी रोना आ रहा है ना बाबू, चेहरा दिखाओ बाबू। सो फाइनली गाइस अभी हम लोग यहाँ पे खनने वाले हैं। गड्ढा खद कर हम लोग अब इसी के अंदर कुत्ते को डालेंगे। काई कैसे हम लोग अगर रख देते हैं गाइस तो किसी को भी प्रॉब्लम हो सकता है, और बाकी हम लोग ऐसे रख नहीं सकते हैं गाइस। काई की यार हम लोग का यार कितनों तो हम यार कुत्ता को पाले थे यार, हम रात में नहीं देख पाए उसको। खाना पीने के लिए टेंशन नहीं था गाइस, फिर भी साला शरारता बहुत था। उसको गाड़ी चढ़ा दिया था और बकरी भी कितना जन मार दिया था गाइस। बाकी देखते हैं, अभी तो यार खूब मेहनत कर रहे हैं। बाबू को भी रोना आ रहा है ना बाबू, चेहरा दिखाओ बाबू। हंस रहा है गधा। और इसको देखो ये भी गधा हंस रहा है। यहाँ थोड़ा सा ही खोदे गाइस, इतने ही में अपने बनने लगा है। बाकी हम लोग देखते हैं अभी, और गड्ढा कम से कम इतना गड्ढा तो करना है गाइस, तब तो आराम से कुत्ता रहेगा अंदर। और बाकी उसके ऊपर मिट्टी डाल करके फिर यहाँ से हम लोग जाएंगे गाइस। क्या करें यार, मस्त अभी थोड़ा सा गड्ढा हो गया है गाइस। बाकी हम लोग देखते हैं। हाथ हटाओ, हाथ हटाओ। इतना बहुत है ना, इतना गड्ढा खोद दिए हैं। अब इतना में देखते हैं, अब तो हो जाएगा, शायद हो जाना चाहिए। चलो कुत्ता को लेके आते हैं। गाइस देख लो गाइस, बेचारा बड़ी शरारता था गाइस। इसको कितना समझाते थे उधर मत जाया कर बाबू, रोड तने, फिर भी अब क्या बोले। तेरे पूरा सूख गया यार रात, क्या ये बोला जाए यार। चलो इसको डालो अंदर, अब क्या बोला जाए। पीछे तू बड़ा के पीछे को लट के डाल। आराम से इसको पकड़ो, आराम से रख, पूरब देने के। गलती उलती माफ करना यार, मेरे से कुछ गलती हुआ था भाई। अब मैं क्या बताऊं यार, तुम्हें समझाता था इतना फिर भी यार। चलो डालो मिट्टी, मूड़ी पे नहीं, आगे उधर साइड में। बेचारा कोई कहेगा यार कि बेचारा मर गया यार।
डाल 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 वो मट्टी डाल कर लो। झामा से डाल, झामा से। यहाँ से जाने का दिल नहीं कर रहा यार, पर क्या करें। बाकी यहाँ पे देख लेते हैं। किसी को पता नहीं है कि यहाँ पे छोटा सा जान इसके अंदर है यार। चलो छोड़ो गाइस, अब क्या कर सकते हैं, होने को कुछ कर नहीं ना सकते हैं यार हम लोग। चलो बाकी ब्लॉग को यहीं पे ख़त्म करते हैं गाइस, बाकी हम लोग देखते हैं। बाकी नेक्स्ट ब्लॉग में मिलते हैं गाइस, अभी के लिए इतना ही। बाय गाइस। जिन लोगों को जाने का दिल नहीं कर रहा है अभी तक, देखो